इसका वॉल्यूम टूट गया था, तो इसको आज मैं रिपेयर करने वाला हूँ। तो आप देख सकते हैं, आज एक होम थिएटर रिपेयर करके आपको हम दिखाने वाले हैं। तो देखिए, ये किसी कारण जो है ये टूट गया था इसका वॉल्यूम। तो ये देखिए, ये इसका 5 लेग वाला वॉल्यूम है, तो इसको आज मैं लगाने वाला हूँ। तो देखिए, इसको पहले अच्छे से साफ़ कर लेते हैं, और क्योंकि ये जो पुराना वाला वॉल्यूम है उसको निकालना होगा। पुराना वाला निकाल दिए हैं और ये नया वाला हम फिट करेंगे इसमें। तो बिल्कुल ये क्लियरली साफ़ हम कर लिए हैं इसमें, तो आप देख सकते हैं। और अच्छे से इसको सेटिंग कर देंगे ताकि बाद में कोई दिक्कत ना हो। तो देखिए, थोड़ा सा उसको ध्यान रखना है कि क्योंकि लेग जो है आपस में टकरे ना। तो देखिए, हम अच्छे से इसको फिट कर दिए हैं और इसमें रांगा लगाने वाले हैं। तो वायर का ध्यान रखते हुए इसे मैं अच्छे से लगा देता हूँ। और ये वायर फाइनली लग चुका है, और इसका स्क्रू जो है वो अच्छे से हम टाइट कर लेते हैं ताकि ये हिले ना। तो बढ़िया से इसे फिट कर लेते हैं। अब देखिए, ये जो इसका वॉल्यूम जो खोले थे इसमें हम इसे फिट कर देते हैं। बेस वाला वॉल्यूम जो है बेस में लगा देते हैं, और जो साउंड वाला है वो साउंड में लगा देते हैं। तो ये फाइनली लग चुका है, और इसे मैं अच्छे से इसको चेक कर लेता हूँ ताकि बाद में कोई दिक्कत ना हो। तो देखिए, ये फाइनली लग चुका है और ये बिल्कुल रेडी है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।